हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे सूखी खांसी को ठीक करने का घरेलू रामबाण नुस्खा। तो इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हमारी किचन में इजीली अवेलेबल हैं। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ अदरक, उसके बाद लौंग, उसके बाद हल्दी, उसके बाद काली मिर्च और शहद। तो अब मैं काली मिर्च, अदरक और लौंग इन तीनों को पीसकर एक मिश्रण बना लूँगी। तो जैसे कि मैंने इनको पीस लिया, इस तरह का मिश्रण कुछ बनेगा। अब इसे एक चम्मच में भर के निकाल लीजिए और इसे शहद में मिला लीजिए। पूरे मिश्रण को अच्छी तरह से शहद में मिक्स करना है हमें, जैसे कि मैं कर रही हूँ। और थोड़ी सी मात्रा में इसमें हम हल्दी मिलाएंगे। हल्दी हमें बाद में मिलानी है। अब इसको अच्छे से मिक्स करते रहें। तो ये फाइनल मिक्सचर आपका तैयार है। इसे आप सुबह शाम एक एक चम्मच ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें अगर आप ये किसी छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो इसकी क्वांटिटी कम कर दें, आधा चम्मच दें उसे। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।